नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे आज ऐसे 4 कप सिरप की जिसको डब्ल्यूएचओ ने बैन कर दिया है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। भारत के ऐसे 4 कप सिरप हैं जिनको विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जानलेवा घोषित कर दिया है। और ये चारों ही कप सिरप भारत के हैं। भारत की एक हरियाणा की फार्मा कंपनी है। ये चारों दवाई उसी फार्मा कंपनी की हैं और उसको डब्ल्यूएचओ ने अलर्ट जारी करके बैन कर दिया है। तो ऐसा जो निर्णय लिया गया है, ये निर्णय लिया गया है एक वेस्ट जो अफ्रीकन कंट्री है, गाम्बिया कंट्री, इसमें 66 बच्चों की मौत का जो जिम्मेदार है, इन 4 कप सिरप जो भारतीय कंपनी के हैं इनको जिम्मेदार ठहराया गया है। उन्होंने डब्ल्यूएचओ ने बताया है कि इन कप सिरप को लेने से किडनी में भारी जख्म हो जाते हैं, तो इसलिए इसको बैन कर दिया गया है। हुआ ऐसा था कि सितंबर से इन दवाइयों की जो है लगातार जो है शिकायत आ रही थी। इसके बाद इनकी जांच की गई तो पता चला कि इन दवाइयों में सीमा से ज़्यादा डाइथिलिन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल है। ये दोनों ही जो केमिकल हैं ये ह्यूमन बॉडी के लिए बहुत ही ख़तरनाक हैं और जानलेवा साबित होते हैं, जानलेवा हैं। इसलिए इन दवाइयों को बैन कर दिया गया है। तो ये चारों दवाइयाँ कौन कौन सी हैं, इनके नाम जान लेते हैं। पहली दवाई, पहला कप सिरप है ये प्रोमेथाजाइन ओरल सॉल्यूशन। दूसरे कप सिरप की बात करते हैं, कोफेक्स मालिन बेबी कप सिरप। तीसरे कप सिरप की बात करेंगे, मेकऑफ बेबी कप सिरप। चौथा सिरप है मैग्रिप एंड कोल्ड कप सिरप। तो अगर आप अपने घर में इन चारों में से किसी भी कप सिरप को इस्तेमाल करते हैं तो इसका इस्तेमाल तुरंत ही रोक दें, ये बहुत ही घातक हैं। फिलहाल हरियाणा की इस फार्मा कंपनी ने इस मुद्दे पर कोई भी अपना बयान जारी नहीं किया है। डब्ल्यूएचओ इस पर सख्ती से आगे भी निर्णय लेने के लिए तैयार है। नमस्कार।